হালেলুইয়া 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 আজকের প্রার্থনা শুরু করি আজকে প্রার্থনা কো শুরু করতে হ্যায় কারণ প্রার্থনা দিয়েই আমরা আজকের বাক্যে প্রবেশ করব আর আজ হাম লোগ প্রার্থনা কে মাধ্যম সে বচন মে প্রবেশ করেঙ্গে কারণ বিশ্বাসের প্রার্থনার প্রয়োজন ক্যুকি বিশ্বাস কে প্রার্থনা কা জরুরত হ্যায় পবিত্র পিতা আমি প্রার্থনা করি আজকের এই বাক্যের জন্য পবিত্র পিতা ধন্যবাদ দিতে হ্যায় আজকে বচন কে লিয়ে আমি প্রার্থনা করি আজকের বাক্য যেন ঐশ্বরিক খাদ্য হতে পারে আর আজ কা বচন তেরা ঐশ্বরিক আশ্চর্য খাদ্য ইয়া খানা আমাদের লিয়ে রহে প্রভু আমি প্রার্থনা করি প্রভু হাম প্রার্থনা করতে হ্যায় আজকের এই বাক্য তুমি অভিষেক করো আজ কা জো বচন হ্যায় উসকো তু অভিষেক কর আজকের বাক্য কে তুমি পরিচর্যা করো আজকে বচন কো তু পরিচর্যা করো আজকে আমরা যেন সেই বাক্যের গুরুত্ব বুঝতে পারি আর আজ হাম লোগ উস বচন কে মহত্ব কো সমঝ পায় আজকের বাক্য যেন আমাকে পরিবর্তন করতে পারে আজ কা বচন হামে পরিবর্তন করে আজকের বাক্য যেন আমার দুর্বলতা কে সরাতে পারে আজ কা বচন হামারে দুর্বলতা কো আমি তোমার কাছে নিজেকে সারেন্ডার করি হাম তেরে পাস খুদ কো সারেন্ডার করতে তুমি আমাদেরকে পরিচর্যা করো তু হামে পরিচর্যা কর যিশু নামে চাই यीशु मसीह के नाम से आमीन आमीन हालेलुया हालेलुया आज के की वाक्य जन अपनी प्रस्तुत क्या आज के वचन के लिए आप प्रस्तुत हैं आज के वाक्य जन की अपनी खुदात्त क्या आज के वचन के लिए आप भूखे हैं कौन आज के वाक्य छे विश्वास से प्रार्थना क्योंकि आज का जो वचन है वो है विश्वास का प्रार्थना एक जन विश्वासी सुधु विश्वास से প্রার্থনা যদি না থাকে সে বিশ্বাসী হতে পারে না আর এক বিশ্বাসী अगर उसके अंदर विश्वास का प्रार्थना ना हो तो वो विश्वासी नहीं होता है একজন বিশ্বাসী মানে তার জীবনে প্রার্থনাশীল জীবন হবার প্রয়োজন আছে আর এক বিশ্বাসী का मतलब है उसके जीवन में विश्वास के प्रार्थना का जीवन होना चाहिए একজন বিশ্বাসী মানে সে যিশুর মতন একাকী সময় কাটাবে ঈশ্বরের সঙ্গে আর এক বিশ্বাসী मतलब वो यीशु मसीह के जैसे अकेले में समय बिताएंगे परमेश्वर के साथ আপনি যদি নিজেকে বিশ্বাসী বলছেন তাহলে কি আপনার বিশ্বাসের প্রার্থনা আছে क्या आप अगर आपको विश्वासी कहते हैं तो क्या आपके अंदर विश्वास का प्रार्थना है अपना संग ईश्वर की संपर्क आछे क्या आपके साथ परमेश्वर का संपर्क है अपने विपद समय से की विश्वास से प्रार्थनाएं थकते पड़े क्या समस्या के वक्त आप विश्वास के प्रार्थना के में आप खड़े रहते हैं ना अपना सही समस्या अपना ऊपर भारी है ना कि आपका जो समस्या है वो आपके ऊपर हावी होता है ख्रिस्त भाई बोन ख्रिस्ट भाई बहन आपने जखन অসুস্থ বা কোন রকম সমস্যার মধ্যে রয়েছেন আর সেখানে দাঁড়িয়ে যদি বিশ্বাসে স্থির না থাকতে পারেন বিশ্বাসের প্রার্থনা না করতে পারেন তার মানে আপনি এখনো বিশ্বাসের সেই সম্পর্ক গঠন করতে পারেননি আর আপ যাব বিমার রেতে হ্যায় আর আপ উস ওয়াক্ত খড়ে রেকর আগর বিশ্বাস কে প্রার্থনা মে খড়ে নেই হো সকতে ইসকা মতলব আপ আবি ভি উস तरह के विश्वासी आप नहीं बन पाए हैं हालेलुया हालेलुया यदि मत्ती तार 21 और 22 पद देखी अगर मत्ती उसका 21 का 22 अगर हम लोग देखें সেখানে বলছে আর তোমরা প্রার্থনায় বিশ্বাসপূর্বক যাহা কিছু যাচনা করিবে সেই সকল পাইবে और प्रार्थना करते हुए तुम जो कुछ मांगो यदि तुम्हें विश्वास है तो तुम पाओगे हालेलुया हालेलुया आप प्रार्थनाए विश्वासपूर्वक যা কিছু চাইবেন তা পাইবেন और प्रार्थना में विश्वासपूर्वक आप जो कुछ भी मांगोगे आपको मिलेगा যে কোন সিচুয়েশন সনে আপনি থাকুন না কেন जो कोई भी परिस्थिति में आप क्यों ना रहे যতই মারাত্মক সমস্যা হোক না কেন আর जितना भी दर्दनाक समस्या क्यों ना हो আপনি মনে রাখুন ঈশ্বরের বাক্য কে आप याद रखिए परमेश्वर के वचन को সেই গীত সংগীতার প্রতিজ্ঞা গুণ কে और उस भजन संहिता के प्रतिज्ञाओं को যেখানে বলছে মৃত্যু ছায়ার উপত্যকা দিয়ে গমন করিবে তবু অমঙ্গলের ভয় করিবে না और मृत्यु के छाया के ऊपर से हम लोग गमन करेंगे मगर अमंगल होने का डर नहीं रहेगा আপনি বিশ্বাস যদি করেন আর বিশ্বাসের প্রার্থনা রাখেন ঈশ্বর তা শুনেন और जब आप विश्वास करते हैं और विश्वास की प्रार्थना को रखते हैं तो परमेश्वर आपकी प्रार्थना को सुनता है মনে করুন সেই সদ্রক মেশক অবনগর কথা और याद करिए उस সদ্রক মেশক और अवनक को तदर विश्वासेर प्रार्थना विश्वास स्थिर थका और उनके विश्वास में प्रार्थना विश्वास में स्थिर रहना तदर एक तो चिंता হয়নি যে তাদেরকে আগুনে ফেলে দিবে তারা মারা যাবে और उनको एक बार भी ये सोचना नहीं पड़ा कि उसको आग में ढकेला जाएगा और वो लोग मर जाएंगे তারা বলেছিল আমাদের ঈশ্বর আমাদেরকে বাঁচাক या ना বাঁচাক আমরা জানি আমাদের প্রভু ছাড়া আমরা কারোর কাছে মাথা নত করব না और हमारा हम बचे जिए या ना जिए बचे या ना बचे हम हमारे प्रभु को छोड़कर किसी और के पास अपने सर को नहीं झुकाएंगे हालेलुया हालेलुया তারা আগুনে ছিল वो लोग आग में थे ज्यादा তাদেরকে আগুনে ফেলতে গিয়েছিল और जो लोग उनको आग में ढकेलने गए थे তারা মারা গিয়েছিল वो मर चुके थे তারা জ্বলে গিয়েছিল वो जल चुके थे কিন্তু সদ্রক মেশক অবনক मगर সদ্রক মেশক और অবনক তাদের বিশ্বাসের প্রার্থনা আগুনের মধ্যে ছিল और उनके विश्वास का प्रार्थना उस आग में भी था আর তাই তাদের আগুন কোনো হানি করতে পারেনি
और इसीलिए आग उनको कोई हानि नहीं पहुंचा पाया। তাদের আগুন স্পর্শ করতে পারেনি और आग उनको स्पर्श नहीं कर पाया। তাদের গায়ের লোম পর্যন্ত পুড়েনি उनके बदन का जो रोआ था वो रोआ तक भी नहीं जला था। আপনার বিশ্বাসের প্রার্থনা আপনাকে সুরক্ষা দেয় और आपके विश्वास का प्रार्थना आपको सुरक्षा देता है। চিন্তা করুন সেই দানিয়েলের কথা और सोचिए দানিয়েল के विषय में। সেই দানিয়েল যখন তাকে ক্ষুধার্ত সিংহের গর্তে ফেলে দেওয়া হয়েছিল और उस দানিয়েল को जब उस भूखे शेर के पिंजरे में डाला गया था সেই ক্ষুধার্ত সিংহ তাকে খাবার জন্য চেষ্টা করতে পারত और वो भूखा जो शेर है उसको खाने का कोशिश कर सकता था। মৃত্যুর সামনে দাঁড়িয়ে থেকে দানিয়েল বিশ্বাসের প্রার্থনাই ছিল। अब मृत्यु के पास खड़ा होकर দানিয়েল विश्वास का प्रार्थना किया था। সিংহের মুখ বন্ধ হয়ে গিয়েছিল और शेर का जो मुंह था वो बंद हो गया था। বিশ্বাসের প্রার্থনায় দানিয়েল তাদের সঙ্গে ছিল और विश्वास के प्रार्थना के में দানিয়েল उनके साथ था। আর কোনো রকম ক্ষতিতর হয়নি और किसी तरह का उसका कोई हानि नहीं हुआ। हालेलुया हालेलुया। আপনার বিশ্বাসের প্রার্থনা মারাত্মক ব্যাধি থেকে আপনাকে রক্ষা করে और आपके विश्वास का प्रार्थना आपको दर्दनाक जो बीमारी है उससे भी आपको बचाता है। মারাত্মক সমস্যা থেকে উদ্ধার করে और दर्दनाक समस्या से आपको उद्धार करता है। খ্রিস্টের ভাই বোন খ্রিস্টের ভাই বহন আমি আরেকটা বিষয় দেখাতে চাই और एक विषय दिखाना चाहते हैं। জোনা जोना जेई जोना ईश्वरेर भय के जानतो जो जोना परमेश्वर के डर को जानता था। जेई जोना ईश्वर के पर्सनली चिंतो जो जोना परमेश्वर को व्यक्तिगत रूप से जानता था। जेई जोना ईश्वरेर इच्छा के पूर्ण ना कर चले जाछिलो और जो जोना परमेश्वर के इच्छाओं को पूरा ना करके चल जा रहा था। তাকে সেই মাছের পেটে থাকতে হয়েছিল। उसको उस मछली के पेट के अंदर रहना पड़ा था। আপনি চিন্তা করুন आप सोचिए মাছের পেটে থাকা কি সহজ और मछली के पेट में रहना জীবিত অবস্থায় থাকা কি সহজ और उसके अंदर जिंदा रहना क्या सरल है। আপনি কি একবার ভাবতে পারছেন आप क्या एक बार भी सोचते हैं। জোনা সেই সময় কি চিন্তা করছিল और জোনা उस वक्त क्या सोच रहा था। কি রকম বিশ্বাসের প্রার্থনা তার ছিল कैसे विश्वास का प्रार्थना उसका था। আমরা আজকের খেলে কালকের হজম হয়ে যায় और आज हम लोग अगर कुछ खाते हैं तो कल वो हजम हो जाता है। জোনা के कोनो रकम भावे हजम करते पारेनी माछ और वो मछली জোনা को किसी तरह हजम नहीं कर पाया। জোনা कोनो भावे तार खाद्य होए उठेनी और জোনা किसी भी तरह से उस मछली के मछली का खाना नहीं बना। किंतु জোনা सुरक्षित से নিনোমি नगर पहुंची छिलो और জোনা सुरक्षित रूप से নিনোমি नगर में गया था। যত সমস্যা ঝড় আপনাকে ঘিরে ধরুক जितना भी समस्या या परिस्थिति का तूफान आपको घेर ले যতই রকম সমস্যার পেটের মধ্যে আপনি থাকুন और जितना समस्या के पेट के अंदर आप रहे আপনার বিশ্বাসের প্রার্থনা আপনাকে সুরক্ষিত রাখে। आपके विश्वास का प्रार्थना आपको सुरक्षित रखता है। हालेलुया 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 हालेलुया। আপনার বিশ্বাসের প্রার্থনার প্রয়োজন आपके विश्वास के प्रार्थना का जरूरत है। অনেক বিশ্বাসী বলে আমরা বহু দিন ধরে প্রার্থনা করছি কিন্তু কোনোদিন আমরা উত্তর পাই না। और बहुत विश्वासी बोलते हैं मैं बहुत दिन से प्रार्थना करता हूं मगर मेरे प्रार्थना का उत्तर मुझे नहीं मिलता। आपने की বিশ্বাসের প্রার্থনা করেন क्या आप विश्वास के प्रार्थना को करते हैं ना। अपना के बोल तो हाई बोले बोलें और या फिर आपको बोलने के लिए बोला जाता है इसीलिए आप बोलते हैं ना। संदेह प्रार्थना करें या संदेह का प्रार्थना करते हैं और विश्वास की प्रार्थना सुने क्योंकि विश्वास के प्रार्थना को सुना जाता है। हालेलुया हालेलुया। প্রতিশ্রুতির সঙ্গে আপনার বিশ্বাসকে মিলতে হবে আর প্রতিশ্রুতি কে সাথ বিশ্বাস কো মিলানা হোগা। ঈশ্বরের প্রতিশ্রুতি পরমেশ্বর কে প্রতিজ্ঞা এবং আপনার বিশ্বাস আর আপনার বিশ্বাস দুটো যখন ম্যাচ হয় জব দোনো মিল জাতে হ্যায় যখন এক হয় জব এক হোতে হ্যায় তখন মিরাকল হয় উস ওয়াক্ত মিরাকল হোতা হ্যায় জেনে রাখবেন ये जान लीजिए। शैतान किंतु ईश्वरेर वाक्य तुले प्रार्थना के भय पाए और शैतान परमेश्वर के वचन को उठाकर जो प्रार्थना किया जाता है उससे शैतान डरता है। कारण जखन आमरा बोली लेखा आछे ईश्वर बोलेछे प्रतिश्रुति दिएछे तखन शैतान जाने सेटार कोनो भावे परिवर्तन करा जाबे ना। और जब हम लोग बोलते हैं कि वचन में लिखा है परमेश्वर ने कहा है परमेश्वर ने प्रतिज्ञा किया है तो शैतान जानता है कि उस चीज को किसी भी तरह बदला नहीं जा सकता। ताई प्रतिश्रुति संगे प्रार्थना के मिलानोर प्रयोजन आछे इसीलिए प्रतिज्ञा के साथ प्रार्थना को मिलाना बहुत जरूरी है। हालेलुया हालेलुया। हिब्रियो ता 4 अध्याय 2 पदे बोलछे इब्रानियों उसका 4 का 2 में ऐसा कहता है क्योंकि जे रूप उहादेर निकटे तद्रूप आमादेर निकटेओ सुसमाचार প্রচারিত হইয়াছে বটে তথাপি সেই স্রোত বাক্যের উহাদের কোনো ফল দর্শিল না কারণ শ্রোতাদের কাছে তাহা বিশ্বাসের সহিত মিশ্রিত ছিল না। क्योंकि हमें भी उन्हीं के समान सुसमाचार का उपदेश दिया गया है किंतु जो सुसंदेश उन्होंने सुना वो उनके लिए व्यर्थ था क्योंकि उन्होंने जब उसे सुना
तो उसे विश्वास के साथ धारण नहीं किया। हालेलुया हालेलुया। एक ही सुसमाचार आरो अनेकेर काछे पहुंचे छे और एक ही सुसमाचार और बहुत कोई के पास पहुंचा है। तारा विश्वासेर संगे सेटाके ग्रहण करेनी, प्रतिश्रुतिर संगे तादेर प्रार्थना मिलेनी और वो लोग उसको विश्वास के साथ ग्रहण नहीं किया और प्रतिज्ञा से प्रतिज्ञा के साथ उनका प्रार्थना मिला नहीं। ताई आज के तादेर काछे निष्फल से वाक्य और इसीलिए आज निष्फल है वो वचन उनके लिए। किंतु एक ही वाक्य आमादेर काछे इससे और एक ही वचन हमारे पास आया विश्वासीदेर काछे इससे विश्वासियों के पास आया जरा तक प्रतिश्रुतिर संगे तार वाक्य के मैच करेछे निजेर फेथ के मैच करेछे और जिन्होंने प्रतिज्ञाओं के साथ अपने प्रार्थना को और विश्वास को उन्होंने मिलाया है और ईश्वरेर वाक्य जीवंत हो उठेछे और परमेश्वर का वचन उनके लिए जीवित हो गया। हालेलुया हालेलुया। प्रतिश्रुतिर संगे निजेर विश्वास के मिलान और प्रतिज्ञाओं के साथ आपके विश्वास को मिलाइए। हालेलुया हालेलुया। यीशु अनेक जगह अनेक वाक्य के तुले बोलेछे और यीशु ने बहुत जगह बहुत वचन को उठाकर उन्होंने कहा है। यीशु बोलें शुद्ध किछु जिनिस नय किंतु जहां किछु प्रार्थनार माध्यमे जाचना करबे ता सब पाइबे। और यीशु ने कहा कि सिर्फ कुछ चीजें नहीं मगर प्रार्थना के माध्यम से तुम जो कुछ भी मांगोगे वो सब तुमको दिया जाएगा। शुद्ध बाछाई करा कोनो उत्तर दिते चाहे ना प्रभु, सिर्फ चुना हुआ कुछ चीजों का उत्तर प्रभु नहीं देना चाहते। सर्दी का चीज काशी ज्वर शुद्ध सुस्त करते चाहे ना, सिर्फ सर्दी जुकाम और बुखार चंगा नहीं करना चाहते। माथा बता सुस्त करते चाहे ना, सर दर्द चंगा नहीं करना चाहते। एकुनो सुस्त करें ये सब उनको चंगा करते हैं किंतु अनेक मन करे बड़ो बड़ो रोग मन यीशु सुस्त करते चाहे ना और बहुत कोई सोचते है कि बड़ा बड़ा जो बीमारी है वो सबको यीशु चंगा नहीं करना चाहता है। यीशु सुस्त करते चाहे ये सब यीशु चंगा करना चाहते हैं तो अपना विश्वास नहीं मगर आपका विश्वास नहीं है। ऐ जो ना अपनी भावें जे ऐ प्रार्थना उत्तर गुण पावे ना और इसीलिए आप सोचते हैं कि ये सब प्रार्थनाओं का उत्तर हमें नहीं मिलेगा। किंतु ख्रीष्ट तो विश्वासी मगर ख्रीष्ट विश्वासी हमें अपना के बोलते चाहे हम बोलना चाहते हैं यीशु सुधु मात्र किछु किछु प्रार्थनार उत्तर दाए ना समस्त प्रार्थनार उत्तर दाए और यीशु बस कुछ कुछ प्रार्थना का उत्तर नहीं देते ऐसा नहीं है वो हर एक प्रार्थना का उत्तर देते हैं। और हमें जेटा कुनो बार करी ना आजकेर प्रथम बार करछि और जो मैं कभी भी नहीं करता हूँ वो मैं आज कर रहा हूँ। आमी चाइछि आपनी नोट्स करुन, मैं चाहता हूँ आप अपने नोट्स इसमें नोट्स में लिखिए कारण आमी ये बाइबल वर्स गुनो पढ़बो ना और ये जो बाइबल का वचन है ये हम पढ़ेंगे नहीं। हम चाहे अपनी बारी ते गिए इटा के पढ़ूं और हम चाहते हैं कि आप अपने घर पर जाकर ये वचनों को पढ़े, यीशु प्रतिज्ञा के पढ़ूं, यीशु के प्रतिज्ञाओं को पढ़े, तिनी की बोले चिन से टके पढ़ूं, वो क्या बोले हैं उनको पढ़िए। प्रथम पहला मोती तार 21 अध्याय 22 पद पढ़बेन, पहला मती उसका 21 का 22 आप पढ़ेंगे, इटा बारी ते पढ़बेन, ये घर पे पढ़ेंगे। द्वितीय अच्छे जोहन और दूसरा है यूहन्ना 15 अध्याय 7 पद, यूहन्ना का 15 का 7 एवं तृतीय और तीसरा जोहन तार 16 अध्याय 24 पद, यूहन्ना उसका 16 का 24 एवं चतुर्थ और चौथा मार्क लिखित सुसमाचार, मरकुस उसका 11 का 11 अध्याय 22 से 24, मरकुस उसका 11 का 22 से 24। हालेलुया हालेलुया। एई चारटी पद पढ़बेन और ये चार जो वचन है इस चारों वचन को आप पढ़िए और हमें विश्वास करिए जब अपनी पढ़बेन पवित्र आत्मा आपके सहायक करबे और आप जब इसको पढ़ेंगे तो पवित्र आत्मा आपकी सहायता करेगा एवं अपनी बुझते पड़बेन असले ईश्वरेर प्रतिश्रुतिर संगे ई आमादेर विश्वासेर मिश्रण कतटा इम्पोर्टेंट एवं एई मिश्रणे कतटा पावरफुल प्रार्थना हये उठे। और आप इस जब वचनों को पढ़ेंगे आप समझेंगे कि प्रतिज्ञा और विश्वास जब मिलता है तो कितना शक्तिशाली वो प्रार्थना जो होता है विश्वास का प्रार्थना वो कितना शक्तिशाली बन जाता है। हालेलुया हालेलुया। विश्वास एक दावी नहीं एटी एक्टी सहाज्य और विश्वास एक दावी नहीं है विश्वास एक सहायता है। हालेलुया हालेलुया। इब्रियो तार 11 अध्याय 1 पदे बोलछे, इब्रानियों उसका 11 का 1 में कहता है, और विश्वास प्रत्याशित विषय निश्चयता ज्ञान अदृश्य विषय प्रमाण प्राप्ति, विश्वास का अर्थ है जिसकी हम आशा करते हैं उसके लिए निश्चित होना और विश्वास का अर्थ है कि हम चाहे किसी वस्तु को देख नहीं रहे हो किंतु उसके अस्तित्व के विषय में निश्चित होना कि वो है। हालेलुया हालेलुया। जानते हो विश्वास माने होलो जेटा आमी आशाई करते पारी ना एमन किछु चाइछी आर सेटा होबे जेटा देखते पाछी ना
সেটা কোনোদিন দেখিনি সেটাও প্রভু উত্তর দেবে আর বিশ্বাস কা মতলব হে কি জো মে আশা কিয়া হু জো কবি নেই হো সকতা ও প্রার্থনা কা উত্তর ভি পরমেশ্বর দেঙ্গে আর জো চিজ কবি হো নেই সকতা ইয়া মুঝে কবি মিল নেই সকতা ও পরমেশ্বর দেঙ্গে ইস তরহ কে প্রার্থনা আপনা বিশ্বাস দুর্বল নয় আপকা বিশ্বাস জো হে ও দুর্বল নেই হে আপনা বিশ্বাস যেন মজবুত হয় আপকা বিশ্বাস মজবুত হোনা চাইয়ে আপনার বিশ্বাসে সন্দেহ না থাকলে ঈশ্বর মিরাকেল করে আর আপকে বিশ্বাস মে আগর সন্দেহ না হো তো পরমেশ্বর আশ্চর্য কার্য করতা হে হালেলুয়া হালেলুয়া সেকেন্ড তিমোথিও দ্বিতীয় তিমোথিও দুসরা তিমোথিওস তার এক অধ্যায় ১২ পদে বলছে উসকা এক কা ১২ মে কহতা হে এই কারণ এত দুঃখ ভোগ করিতেছি তথাপি লজ্জিত হই নাই কেননা যাহাকে বিশ্বাস করিয়াছি তাহাকে জানি এবং দৃঢ়রূপে প্রত্যয় করিতেছি যে আমি তাহার কাছে যাহা গচ্ছিত রাখিয়াছি তিনি সেই দিনের জন্য তাহা রক্ষা করিতে সমর্থ আর এই কারণ হে কি জিসসে মে ইন বাতো কা দুঃখ উঠা রাহা হু আর ফির ভি লজ্জিত নহি হু কিউকি জিস পর মেনে বিশ্বাস কিয়া হে মে উসে জানতা হু আর মে ইয়ে মানতা হু কি उसने मुझे जो सौंपा है वो उसकी रक्षा करने में सामर्थ है और जब तक वो दिन आए हालेलुया हालेलुया तिनी फेथ देछेन उन्होंने विश्वास दिया है तिनी आमा के उद्धार करेछेन उन्होंने मुझे उद्धार किया है হ্যাঁ আজ হয়তো বিশ্বাসী হবার জন্য অনেক ভাবে আমাকে টর্চার হতে হচ্ছে আর হো সকতা হে আজ এক বিশ্বাসী হোনে কে দৌরান মুঝে বহুত কুছ সহনা পড় রাহা হে কিন্তু জেনে রাখুন মগর জান রাখিয়ে প্রভু আমাদের সুরক্ষিত রেখেছে পরমেশ্বর নে হামে সুরক্ষিত রাখা শেষ দিন পর্যন্ত সুরক্ষিত রাখবে আর আখরি দিন কা দিন তক ও হামে সুরক্ষিত রাখেঙ্গে তার প্রতিজ্ঞা ইয়ে প্রতিজ্ঞা হে উনকা তাই নিশ্চিন্তে তো নিশ্চিত রূপ সে আপনার বিশ্বাস আপনাকে সাহায্য করবে আপকা বিশ্বাস আপকো সহায়তা করেগা হালেলুয়া হালেলুয়া প্রত্যেক বিশ্বাসী বিশ্বাসের আত্মা পেয়েছে হর এক বিশ্বাসী কো বিশ্বাস কা আত্মা প্রাপ্ত হুয়া হে হালেলুয়া হালেলুয়া আপনি একবার নিজেকে বলেছেন আমি আমার বিশ্বাসের আত্মা পেয়েছি ক্যা কবি আপনি খুদ সে কাহা হে কি মুঝে মেরে বিশ্বাস কা জো আত্মা হে ও মুঝে প্রাপ্ত হুয়া হে আপনি বিশ্বাসের আত্মা প্রাপ্ত আপকো বিশ্বাস কা জো আত্মা হে ও প্রাপ্ত হুয়া হে আপকো তার মানে সহজ কথাই বলি তো ইসকা মতলব সরল ভাষা মে কহতে হে আপনি এই কথা বলতে পারেন না যে আপনার বিশ্বাস দুর্বল হয়ে যাচ্ছে তো আপ ইয়ে বাত নেই বল সকতে কি আপ আপনি বিশ্বাস মে দুর্বল হে আপনি বিশ্বাস কে দুর্বল নিজে করছেন আপ খুদ সে উস বিশ্বাস কো দুর্বল বানাতে হে আপনি সন্দেহ করছেন আপ সন্দেহ কর রহে হে আপনার বিশ্বাসের আত্মা আছে আপনি প্রভুর উপরে বিশ্বাসে স্থির থাকুন আপকে পাস বিশ্বাস কা আত্মা হে আপ প্রভু মে স্থির রহিয়ে যাকোব তার এক হতে পাঁচ থেকে আট যাকোব উসকা এক কা পাঁচ সে আট সেখানে বলছে যদি তোমাদের কারোর জ্ঞানের অভাব হয় তবে সে ঈশ্বরের কাছে যাচনা করুক তিনি সকলকে অকাতরে দিয়া থাকেন তিরস্কার করেন না তাহাকে দত্ত হইবে কিন্তু যে বিশ্বাসপূর্বক যাচনা করুক কিন্তু সে বিশ্বাসপূর্বক যাচনা করুক কিছু সন্দেহ না করুক কেননা যে প্রভুর কেননা যে কেউ সন্দেহ করে সে বায়ু তাড়িত বিলরিত সমুদ্রের তরঙ্গ তুল্য সেই ব্যক্তি যে প্রভুর নিকটে কিছু পাইবে এমন বোধ না করুক সে দোমনালোক আপনার সকল পথে অস্থির सो यदि तुम में से किसी में विवेक की कमी है तो वो उसे परमेश्वर से मांग सकता है वो सभी को प्रसन्नता पूर्वक उदारता के साथ देता है बस विश्वास के साथ मांगा जाए थोड़ा सा भी संदेह नहीं होना चाहिए क्योंकि जिसको संदेह होता है वो सागर की उस लहर के सामने है जो हवा से उठती है और थरथराती है ऐसे मनुष्य को ये नहीं सोचना चाहिए कि उसे प्रभु से कुछ भी मिल पाएगा ऐसे मनुष्यों का मन तो दुविधा से ग्रस्त है वो अपने सभी कर्मों में अस्थिर रहता है हालेलुया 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 এই স্বাধীনতাটাকে ধরে রাখুন
और इस स्वाधीनता को आप पकड़ कर रखिए। हालेलुया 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 हालेलुया। विश्वास करी, हम विश्वास करते हैं आज के ये वाक्य, ये वचन जो है आपने के स्वाधीन कर दे, आपको स्वाधीन किया है। विश्वास से प्रार्थना आपने करते सीखे छेन, विश्वास के प्रार्थना को आप करना सीख चुके हैं, आपने सीखे छेन, आपने सीखा है। आज अपनार का सही अधिकार आछे, आज वो अधिकार है आपके पास, सही अधिकार के यूज करूं, अधिकार को इस्तेमाल करिए। हमें विश्वास करी, हम विश्वास करते हैं अपनार अनेक प्रार्थना उत्तर आते दिन पाननी, और बहुत प्रार्थना का उत्तर आपको नहीं मिला है, आपने विश्वास से प्रार्थना करेंनी, आप विश्वास के प्रार्थना को नहीं, आज अपने विश्वास से प्रार्थना शुरू करो, आज विश्वास के प्रार्थना को शुरू करो। यदि ज्ञान का अभाव है, अगर ज्ञान का अभाव है, ईश्वर का याचना करो, परमेश्वर के पास मांगिए, ज्ञान द्वारा प्रार्थना करो, उस ज्ञान के द्वारा प्रार्थना करिए। अपना जीवन बदलाते चले छे, आपके जीवन बदलने वाला है। रिसीव करो, ग्रहण कीजिए, रिसीव करो, ग्रहण कीजिए। प्रभु आपके परिवर्तन करते चाहे, प्रभु आपको परिवर्तन करना, प्रभु आपके ভালোবাসে, प्रभु आपसे प्रेम करते। हालेलुया हालेलुया। আসি আপনাদের জন্য প্রার্থনা করি, আই আপনাকে প্রার্থনা করি। পবিত্র পিতা আমি প্রার্থনা করি, পবিত্র পিতা আমি প্রার্থনা করি, যত বিশ্বাসী ভাই বোন, जितने विश्वासी भाई बहन, যত মায়েরা, जितना माए, যত আমাদের সম্মানীয় ব্যক্তিরা, और जितने सम्मानीय व्यक्ति है, যত বাবারা, जितने पिताजी पिता है, প্রভু তোমার বাক্য শুনেছে, तेरे वचन को सुना है, ए बाक को ज्यादा जीवन पहुंची छे, ए वचन जिसके जीवन में ज्यादा रखने पर इन तो प्रार्थना उत्तर आसेनी, जिसके जिनको जीवन में अभी भी प्रार्थना का उत्तर प्रभु तारा जन विश्वास से प्रार्थना शुरू करते पड़े, वो विश्वास के प्रार्थना को शुरू कर पाए, तादर संग तुम्हार संपर्क जन वृद्धि पेते पड़े, उनके साथ तेरा संपर्क वृद्धि पाए, तादर संग तुम्हार कनेक्शन जन होय, उनके साथ तेरा कनेक्शन हो पाए, तादर जन ऐश्वर्य ज्ञान थाके प्रभु, ऐश्वर्य ज्ञान उनका रहे, कारण तुम्हें स्वाधीनता दिए छो, क्योंकि तूने स्वाधीन किया है प्रभु, ओ स्वाधीनता के जन ग्रहण करते पड़े, स्वाधीनता को वो ग्रहण कर पाए, परिस्थिति जन कारो रूपे भारी ना हो, कोई परिस्थिति किसके ऊपर भारी ना हो, तुम्हें स्वाधीनता दिए छो, तूने स्वाधीनता दिया है प्रभु, हमरा जन स्वाधीनता जीवन यापन करी, स्वाधीनता का जीवन बीते। केउ जदि आजकल ई प्रचार सुनछे, कोई अगर प्रचार सुन रहा है, कोनो रकम मारात्मक रोग रहिछे, कोई अगर बहुत बड़ा बीमारी है, कोनो रकम समस्या रहिछे, कोई समस्या है, कोनो रकम मारात्मक कष्टेर मध्ये रहिछे, कोई भी दर्दनाक कष्ट है, प्रभु तुम्हारे जीसु नामे स्वाधीनता दाओ, तेरे यीशु मसीह के नाम से, तुम्हारे जीसु नामे स्वाधीनता दाओ, यीशु के नाम से स्वाधीन कर प्रभु। কেউ কিডনি পেশেন্ট, कोई किडनी पेशेंट, क्यों लीवर प्रॉब्लम, कोई का लीवर प्रॉब्लम, शुगर की समस्या, शुगर का समस्या, हार्ट प्रॉब्लम, कोनो रकम डिजीज, कोई तरह का डिजीज, प्रभु हमें प्रार्थना करी, हम प्रार्थना करते हैं, हमें प्रार्थना करी, हम प्रार्थना करते हैं, तुम जीसु नाम में दावी करी, यीशु नाम से दावी करते हैं, जे कोनो रोग प्रभु, जो कोई भी बीमारी, हार्ट प्रॉब्लम, व्यथा, घुटने का प्रॉब्लम, दर्द प्रभु, कोलेस्ट्रॉल हाई प्रभु, ब्लड शुगर, हाई प्रेशर, मेंटल प्रॉब्लम, नाना रकम टेंशन, बहुत तरह का टेंशन, प्रभु जरा जरा सुनचे प्रभु, जो कोई सुन रहा है, जादेर के तुम चिन्हित करछो, जिसको तूने चुना, जादेर के तुम बोलछो, जिनको तू कह रहा है, आज के ये वाक्य तुम्हारे जन्य, ये वचन तेरे लिए, आज के ये सुस्थता तुम्हारे जन्य, ये चंगाई तेरे लिए, प्रभु तुम तादेर के रिसीव करते दाओ, तू उनको रिसीव कर, जन तुम्हारे आत्मा तादेर संगे कथा बोले, तेरा आत्मा उनसे बात करे, तादेर कांटेक्ट करे हमारे संगे, वो कांटेक्ट करे हमारे साथ, ओ प्रभु हमने जन सुनते पाए तादेर टेस्टिमनी, हम सुन पाए उनके, তুমি যে তাদের সঙ্গে কথা বলছো, তুই যে উনসে বাত কর রহা হ্যায়, তারা যেন টেস্টিমনি শেয়ার করতে পারে, ও টেস্টিমনি অনলাইনে যারা রয়েছে, অনলাইন মে জো হ্যায়, প্রভু যেন টেস্টিমনি শেয়ার করতে পারে, টেস্টিমনি কো শেয়ার করে, তারা যেন আমাদের কমেন্ট করে জানায়, আমি কমেন্ট করে, আমাদের যেন মেসেজ করে প্রভু, আমি মেসেজ করে, তারা যেন সেই 10টা কুষ্ঠরোগীর মধ্যে একজন হতে পারে, ও 10টা ও লকওয়ে মারে হুয়ে ইনসান মে সে এক হো, কুষ্ঠরোগীর মধ্যে একজন হতে পারে, ও লকওয়ে মারে হুয়ে সে এক হো, প্রভু আমি প্রার্থনা করি, আমি প্রার্থনা করতে ওই কুষ্ঠরোগী যে ধন্যবাদ দিয়েছিল, ও লকওয়া মারা হওয়া ব্যক্তি যে ধন্যবাদ দিয়া কুষ্ঠ রোগ, কুষ্ঠরোগী যে ধন্যবাদ দিয়া থা, ওই কুষ্ঠরোগীর মতন যেন ধন্যবাদ দিতে পারে, কুষ্ঠরোগী কে যেন ধন্যবাদ দিয়ে, আমি বিশ্বাস করি যারা রিসিভ করলো, আমি বিশ্বাস করতে যে রিসিভ করে, আজকে তারা উদ্ধার পেলো, উনকো উদ্ধার মিলা হ্যায়, যীশু নামে, যীশু নাম সে, যীশু নামে, যীশু নাম সে, কারণ তার নামের কর্তৃত্ব আছে, উনকে নাম কা কর্তৃত্ব, তার নামের কর্তৃত্ব আছে, উনকে নাম কা কর্তৃত্ব, যীশু নামে চায়, যীশু নাম সে, আমেন, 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 রিসিভ করুন, গ্রহণ করিয়ে, আপনার জন্য প্রভু অনন্ত জীবন রেখেছে, আপনাকে লি প্রভু নে অনন্ত জীবন উদ্ধার রেখেছে, উদ্ধার রাখা হয়, স্বাধীনতা দিয়েছে, স্বাধীনতা রাখা হয়, হালেলুয়া, হালেলুয়া, আমেন, আমেন।